बिछा दो 2-3 अनियन, इतना कहाँ 2-3 क्या ले आओ तबीयत सब। खराब हो गई क्या? हाँ और ले आओ दिखाना। 2-3। आँख कितनी लाल हो रखी है, कुछ जुकाम और खांसी हो रखी है। हाँ बहुत तबीयत खराब है। ये 2-3 अनियन लगा दो, 2-3, ये इससे क्या हुआ। ठीक है। तो एक यहाँ तलवे के बीच में अगर लगाओगे अनियन रुकना मैं, तो सोते समय कुछ फायदा मिलेगा। लेट्स गिव इट अ ट्राई। इसमें हाँ बीच में फंसाओ। एक तलवे, हाँ तलवे के बीच में एक जरूरत है, बहुत सारा जरूरत नहीं है। पैर फिर में एक अच्छा चलाओ ये चूहा से। ला रहे हो तो ये गया दूसरे पैर में ये अनियन। क्या अब सो देखते हैं कल तक सवेरे तो इससे कम से कम कुछ तो सही हो जाएगा। आपका खांसी वगैरह रात में नहीं आएगी, आपको आराम मिलेगा। क्या होता तो कल देखते हैं सवेरे आपका कैसा तबीयत रहती है। है। गुड नाइट।